देहरादून में तेज आंधी तूफान के साथ बारिश। सुबह के समय छाया अंधेरा, दिन में रात जैसा नजारा। रविवार को सुबह करीब 9:15 बजे देहरादून में मौसम ने अचानक करवट ले ली है। राजधानी में तेज हवाओं के साथ आंधी तूफान का असर देखने को मिला। वहीं कई इलाकों में तेज बारिश और ओलावृष्टि भी हुई। हालात ऐसे बने कि सुबह के समय ही रात्रि जैसा अंधेरा छा गया। मौसम विभाग ने देहरादून समेत कई जिलों के लिए पहले ही अलर्ट जारी किया था। आने वाले समय में भी भारी बारिश और तेज हवाओं की संभावना जताई गई है। ऐसे में लोगों को सतर्क रहने की सलाह दी गई है।